क्या महबूब जब, जब लोग आपसे आप मेरे मुतालिक पूछें तो मैं बहुत नज़दीक हूँ और मांगने वाले की दुआ कबूल करता हूँ जो मुझसे दुआ करता है तो मालूम हुआ चीख चीख कर हैं चीख चीख कर दुआ इससे की जाए जो हमसे दूर हो रब रबारा तो हमारी शारक से भी ज्यादा करीब है तो फिर आमीन चीख चीख कर कहना <overstire> ये मुनासिब नहीं है और तलीम क़ुरान कर के, के भी, भी मुखालिफाल <सवाण> अच्छा अच्छा सरकार दुर्ालम सल फरमान बुखारी शरीफ मुस्लिम शरीफ अबू दाऊद शरीफ तिलमी निसाई सब में इब माजा में जहाँ जहां इसको ओपन करके देख सकते हैं सरकारी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशाद फरमाया कि जब इमाम आमिन कहे तो तुम भी आमिन कहो क्योंकि जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के मुआफिक होगी इससे गुजशा गुना बख्श दिए जाएंगे इस हली से, से मालूम हुआ कि गुना की मुआफ़ी इस नमाजी के लिए है जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन की तरह हो और जाहिर है कि फरिश्ते आमीन आहिस्ता कहते हैं हमने इनकी आमीन आज तक ना सुनी तो चाहिए कि हमारी आमीन आहिस्ता हो ताकि फरिश्तों के मुताबिक हो और गुनाहों की मुआफ़ी हो तो जो लोग चीख चीख कर कहते हैं वो जैसे मस्जिद में आते वैसे ही जाते हैं इनके गुनाहों की मुआफ़ी नहीं होती क्योंकि वह फरिश्तों की आमीन की मुखालफत करते हैं दूसरी हदीस पाक बयान कर रहा हूँ हदीस पाक नंबर दो सरकारी दोआल नूर मुजस्म शाह आदम सल् का फरमान इमाम बुखारी अबूदी नसाई शरीफ में ये मौजूद है कि सरकारी दोलम नेरमाए जब इमाम कहे तो तुम आमीन कहो क्योंकि जिसका ये आमीन कहना फ़रिश्तों की आमीन के मुताबिक है उसके गुना बख्श दिए जाएंगे रसुल्ला

मुक्तदी जो है इमाम के पीछे शुरुआत तो हर गिज ना गी पड़े अगर मुख्त पढ़ना पड़ता तो है तो सरकार फरमाते हैं कि जब वलद बलिन कहे तो तुम आमीन कहो मालूम हुआ कि तुम सिर्फ आमीन कहोगे वलद बलिन कहना इमाम का काम है अल्लाह ये अदिश पाक जो है अल्लाह करे सलीम अल्लाह ताला ता फरमाए जो इमाम के पीछे पढ़ते उनको सरकार फरमा इदा इमाम जब वो जब वो तो, फकूलू आमीन। तो तुम आमीन अब सरकार के के इमाम ही कहे तो अगर मुक्तदी है तो मुक्तदी इसके ऊपर फिर उसके कई सवाल आ जाएंगे कि मुक्तदी अगर शुरुफाते पहले खत्म करता है तो पहले मुक्तदी आमीन कहेगा तो मुक्तदी तो इमाम से आगे निकल गया अब मुक्तदी ने पहले सिर्फ आते ख़त्म कर लिया सरकार के फरमान के मुताबिक फिर वो आमीन नहीं कहेगा अगर आमीन कहता तो इमाम तो अभी पीछे है तो बहुत सारे मामला जो है ख़तरनाक हो जाएंगे अगर मुफ्त लेट आया है और मुक्तदी ने आके फातिहा को शुरू किया लेकिन इमाम पहुंच गया मुक्तदी कह रहा इमाम कह रहा है अब, अब बताइए ये जो आलमीन जिसने कहा है ये आमीन कहेगा या फातिहा को मुकम्मल करेगा अब इसके लिए तो फर्ज गया क्या है और शरीयत की शरीयत ने जो हुक्म दिया उसके मुताबिक अपनी अक्ल से नहीं इस्तेमाल करेगा तो ये जो है बात अल्लाह करे अकल में आ जाए हजरत ना आहिस्ता आप बिस्मिल्ला को ना ऊंची वाज से पढ़ते ना ही आमीन को ऊंची वाज से पढ़ते हजरत उमर और हजरत अली तो वो आहिस्ता पढ़ते थे हजरत बिन हाजर कहते हैं तो मालूम हुआ के आहिस्ता आमीन कहना ये सहाबा, ये सहाबा का भी तरीका है। सहाबा, है सहाबा की भी सुनते यानी इमाम चार, चार चीजें आहिस्ता कहे बिस्मिल्लाहि रब्बना लकल हम्द अऊजु और तहियात ये आहिस्ता कहनी चाहिए